गुड आफ्टरनून टू ऑल। तो आज की जो वीडियो है वो है क्यू कार्ड के ऊपर, क्योंकि हमें बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैसेज आए थे कि मैम इस क्यू कार्ड पे सैम्पल आंसर प्रोवाइड करो, तो इसलिए मैं ये वीडियो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। इसके जो फॉलोअप्स थे मैंने पहले ही शेयर कर दिए थे, तो आज का जो क्यू कार्ड है मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो न्यू है।